देखिए भाई ये डेग संभालते हैं हम अपने घर पे खोल के बैठे हैं सब लोग। मैकेनिक बनना है। देखो ये प्लग चिपका दिया किसी ने, कैसे निकला? हमारी ब्लूटूथ काम नहीं कर रही है यार, ये टूट गई। देखो ठोक गई सब। लाओ जलेबी खिलाओ, जलेबी खाओ बेटा। समझ आई अभी संभाल जल्दी बात होगा। मुझे आज भूख लगी है, जरा सी फूक गई। दिल्ली में जाती है ऐसी नहीं मिलेगी, पड़ेगी यार हीडियम से भाई। चार पहुंचे ना था उल्टे तो ना लगे ना मैं जोड़ रहा ना आंटी ना हो ये आंटी ना हो आंटी नहीं बनाई। अच्छा मैं छोटी रंग और ताला बन गई तार नौकान की बदबू मार रही जुरावन में से। हाँ शोल्डर यहाँ वो मेरे को शोल्डर है सो बगर कई आवार हुआ बगर वो हट भी आवार हटी बच्चा तो मैं क्या करूँ मार रही है तो एक दो खसबज मिल रही है तुम्हें। हाँ तुमने काम कम मिल जाएगी कितना ले होता मीटर हाँ आधी मीटर दे तो 20 25 आधी मीटर हाँ है बड़े कहाँ जा रही हो किलो करो ऐसे मिनट जो पगले ना रोकते पगले ना रोक तो थोड़ा तार तो